first question, why are we here? Lots of answers, to find answers, okay? Why at all are we here? Why at all are we here? Can you come here 1 second? So if I am matter and she is antimatter, have you heard about antimatter? No? Yes? How many? Some people have heard about antimatter. Let's shake hands. What will happen? What will happen? We will annihilate each other and only light will come out. Okay? So it means that when, like you heard in the morning, thank you, that the Big Bang happened and matter was created, why at all matter was created? Because in principle it should have been equal amounts of matter and antimatter, isn't it? So why at all are we here? This is one of the questions. Okay, another question for you all. Hindi sab log samajhte hain? Haath uthao upar. Chalo, Hindi bhi bol sakte beech mein ki nahi? Theek hai? Theek hai? Okay, good. So chalo ek picture dekhte hain saath mein. That will be good. Picture dekhe? Chalo, I will take you to where I work, jahan main kaam karti hoon. You have seen the 27 kilometer accelerator this morning, you remember? Yaad hai? 27 kilometers round like this, ellipse, tha na? 100 meters underground. Chale? Chalo, ghoom ke aate hain wahan par. Hadron Collider, the compact muon solenoid is right in front of you in all its beauty. This is the first ever live webcast in 360 degrees and we are in partnership. We're very happy to be with Glorious. I'm right 100 meters below ground and we are here because collisions are not happening right now. Usually they happen 40 billion times per second. Really in the center of the detector that you are seeing. You can also see us, by the way. I'm here with Archana Sharma. She is a guest scientist from CMS, and she is at number. So we can be here because it's a unique opportunity, because the LHC and all its detectors and also its injectors are being upgraded for a much more performant machine, the high luminosity LHC, as of next year, and in 2 years' time, actually, more operational. Archana, you are the project leader of a fantastic project, which is a jewel. It's exactly the word we have to apply. It's called the GEM Detectors Project. Tell us about it. Okay, the jewels really are the people behind it, of course. Yeah, we have seen them going up and down. Absolutely. We are seeing actually more people coming up. Yes. But we want to know what's GEM first before talking about people. Absolutely. So the GEM is an acronym for Gas Electron Multiplier. This is a new detector for CMS, new technology, and for the very first time, these detectors are being deployed in CMS. Which is quite strange because CMS has already made a fantastic historical discovery, the Higgs boson in 2012, and still you now add new pieces to it. Why? Absolutely. I mean, you just have seen the Higgs, but now you want to study the Higgs, right? Right. And you want to discover new things. Absolutely. You want to look for the future, you want to be prepared for it, so do not want to miss any particle, any muon that comes from the collision. So muon, magic word. CMS stands for compact muon solid. What happened to my film? Doesn't matter, it will come back, but it gives you a picture of where I work. Okay, did anybody spot me here? Kisi ne mujhe dekha? Kahan khadi hoon main? Kisi ne dekha? अभी नहीं दिखा, कोई बात नहीं, अभी देखते हैं, ढूंढते हैं कहाँ है हम. ये फुल स्क्रीन में क्यों नहीं आ रहा है? I'm trying to understand. Okay, play. It is a 360 degree live. What does it mean? कि आप इसको घुमा घुमा के you can see. For some reason it's not playing. आप देखना थोड़ा. तो क्या क्या देखा आपने इसमें? एक बहुत बड़ा डिटेक्टर देखा, बहुत ह्यूज डिटेक्टर देखा, एंड
every layer of this detector is like a mobile camera, okay? This mobile camera is surrounding the collision point of the experiment. And all these mobile cameras... Welcome to CERN, welcome to the Large Hadron Collider. The compact neon solenoid is right in front of you in all its beauty. This is the first ever live webcast in 300, in all its beauty. The echoes of CMS and these nearly thousands of meters squared of detectors are the muon system of CMS. Right. This is very redundant system so that we do not miss and miss out on anything. So I understood muon is a particle, but what is it exactly? Muon is a cousin of the electron. Yes. And any physics decay that happens or any new potential, new particle that forms decays into muons. Much of the time when decays. Okay, so it's a sign of something that has happened. Exactly. A sign of these any are the signatures. Be it a Higgs boson or something else. Yes, technically. Yes. Several stories are below the Earth and several stories are above the Earth. This point here, the beam line, is 100 meters below the surface of the Earth. Okay? So now I'm going to quickly ask one question and you will raise hands if you know the answer. Okay? What is the LHC, full form of LHC? Everyone knows that, right? Large Hadron Collider. Which is my experiment? Very good. Either CMS, okay? So there are four experiments on the Large Hadron Collider. Or CMS is my experiment where I work, which is right here in front of you. Ab mujhe CMS ka full form kaun batayega? Koi to try karo. Ma'am, where is it? Compact muon solenoid. You were here yesterday? No. No, you were. I just heard it. You heard it. Brilliant. Very good. So you come here. Yahan aao. Next question. What detectors are you seeing being installed? Ye kaun se hain? Jo brown detectors hain, ye kaun se detectors hain? Camera to theek hai, lekin kuch aur bhi bola gaya tha. Aap log sun nahi rahe dhyan se. Kisi ne suna tha gems? Suna tha kisi ne? Nahi suna tha na? Too bad. Koi baat nahi, abhi aap suniye. What's your name, beta? Rohan. You win a CMS badge. Okay, I will give you a badge. आगे से लोग ध्यान से सुनना अगर बैग चाहिए, ठीक है? There you go. Go ahead. All right. So ये तो अच्छा हो गया आपने देख लिया फिल्म जिसमें CMS का जो cavern है, cavern बस एक नाम है. नीचे जो जमीन के नीचे हम अगर experiment बनाएंगे तो हमें बहुत बड़ा hall बनाना पड़ेगा, isn't it? So that hall is just called the cavern. Okay, one point I missed was CERN itself. उन्होंने बताया था सुबह कि full name क्या है CERN का? है ना? CERN का full name. Hello, CERN का full name. कौन बताएगा? Full name of CERN. कोई तो बोलो भाई, सुबह अभी बताया गया है. आप Google तो नहीं कर रहे पीछे बैठ के? Anybody? Yes, beta, you. European Council of Nuclear Research. Council of Nuclear Research. Very good. Ajao, tum bhi ajao. Come, you get a badge. Very good. Okay, what's your name? Pavan. Okay, so Pavan wins a CMS badge. What is it, Sandra? Conse European Council of Nuclear Research. Brilliant. Okay, so this is the old name. The new name also you heard. Now it has become more international, not only European. You know, nowadays research has become very, very big. No one country can do research alone in the fields, the kind of fields that we are working on.
And similar projects are being created in other fields. Because unless we collaborate, we are not able to look for solutions of the kind like climate change, genome sequencing, artificial intelligence and so on, right? So we need to collaborate. So CERN is now very international and it is also called the International Laboratory of Particle Physics, alright? Achha, ye sab log pehchante hain inko? Sab sure hain? Achha, main ek question poochungi. इनमें से कौन है जिसको नोबेल प्राइज मिला है? ओ दैट्स वंडरफुल, ग्रेट, ओके. सत्येंद्रनाथ बोस को मिला है? यस. सो यू नो व्हाई ही इज फेमस? यस. एंड एक यहां सुना था मैंने आंसर, बोसॉन. सो यस, जो पूरे यूनिवर्स में जितने भी पार्टिकल्स हैं, देयर टू टाइप्स ऑफ पार्टिकल्स. And half these particles obey the laws of physics told to us by Satyendranath Bose. And that's why they are called bosons. Okay? He did not get the Nobel Prize, of course, because for various reasons. Okay. Chandrashekar, 1910, anybody? You have a doubt? Yes, yes, I was waiting for that. For? Okay, brilliant. It's very close, close enough. Yeah. Alright, so just to say that in India we have icons of science. Nobel Prize is only given once a year to three people. So it doesn't mean that the rest of the people on the planet who are working, ki unka kaam utna badhiya nahi hai, aisa to nahi bol sakte na. Class mein to ek hi person first aata hai, isn't it? It doesn't mean ki third, second, third, fourth, fifth tak they are not good enough, correct? They are equally good. And so in India also, despite the fact that we do not have Nobel Prizes as many as we would like to say that we have, we still have scientists of the order who have contributed to Nobel Prize winning science. And the next generation, you all, are going to work in this direction, I hope. Okay? So, atoms ka to aapko pata hi hai. Subah bhi suna tha. Have you studied about atoms? Everyone knows? Everyone knows about quarks? How many know about quarks? Zyada nahi pata. Atoms ka to pata hai, theek hai? Hame kaise pata hai atom ke baare mein? Because we were smashing things together to find out ki छोटे से छोटा पीस कैसे पता चलेगा हमको, राइट? किसी भी पार्टिकल, किसी अगर अगर ये लकड़ी की टेबल है तो इसको तोड़ेंगे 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 तो एंड में क्या मिलेगा? एटम मिलेगा, राइट? पार्टिकल भी मिल सकते हैं, बट वी हैव टू फाइंड आउट व्हाट काइंड ऑफ पार्टिकल. तो लेट अस अज्यूम कि ये दो हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं, ठीक है? हेलीकॉप्टर तो दिख रहे हैं सबको, पीछे दिख रहे हैं सबको, ओके. तो हेलीकॉप्टर्स लेगो के बने हुए हैं, ठीक? इनको हम क्या करते हैं, एक दूसरे से टकराते हैं, स्मैश करते हैं. मजा आता है ना करने में ऐसे, ठीक है? तोड़े, चलो. एक्सेलरेटर एनर्जी दिख रही है नीचे? एक्सेलरेटर एनर्जी मतलब कि हमने कितनी एनर्जी दी इनको, हेलीकॉप्टर्स को, टू स्मैश देम, बूम, एंड सी व्हाट हैपेंड. तो जो ये निकले हैं पीसेस, आर दे द स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स? दे आर नॉट द स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स, करेक्ट? करेक्ट. चलो तो एक्सेलरेटर एनर्जी को थोड़ा बढ़ाते हैं, ओके? आगे बढ़ते हैं. एक्सेलरेटर एनर्जी आगे कर लिए हमने, चलो. अब बूम, व्हाट हैपेंड? स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स आ गए. हमको पता चल गया कि स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स क्या है. आर वी राइट? ठीक है, चलो. एक्सेलरेटर एनर्जी को हम थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, लेकिन वो उससे करने से पहले, नाउ दैट वी नो द स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स आर एटम्स, ये आपको सबको पता है, राइट? और एटम्स के अंदर क्वार्क्स होती है, ठीक है? एटम्स के अंदर प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं एंड इलेक्ट्रॉन्स. यू ऑल नो दैट, राइट? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन सबको पता है, करेक्ट? तो प्रोटॉन जो है वो बनता है थ्री क्वार्क से. प्रोटॉन के भी अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं एंड दोज पार्टिकल्स भी कैन नॉट सेपरेट. तो जो हेलीकॉप्टर के सबसे छोटे पीस थे, लेट अस अज्यूम दैट दे आर द प्रोटॉन
The proton themselves are made up of those three quarks, and the neutrons are also made up of three quarks. Any idea kitne quarks hote hain? Six. Okay? Ye three jo hai, ye two jo hai, they are the stable ones of which we, me and you are made of. And everything else around here is made up out of protons, neutrons and electrons. You believe me? You believe me? If I go in the garden and if I pick up a flower, it is also made out of protons, neutrons and electrons. Everybody believes me, correct? तो इसका मतलब कि अगर हम इलेक्ट्रॉन को मिला लेते हैं और प्रोटॉन्स टू प्रोटॉन्स एंड टू न्यूट्रॉन्स को मिलाते हैं तो क्या बना लिया हमने हीलियम एटम बना लिया यू अग्री विथ मी तो हमने क्या बना लिया है हीलियम एटम बना लिया एंड ही इज वेरी हैप्पी ठीक अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर दें एंड देन बिलियन एंड मिलियन एंड मिलियन एंड मिलियन एंड सो ऑन पूरा यूनिवर्स बना सकते हैं हम इजंट इट सो इट मींस कि हमको आ गया कैसे यूनिवर्स बनता है आ गया समझ आ गया ना जो मैं बोल रही हूँ ठीक है तो इट मींस कि हमें आ गया कि कैसे यूनिवर्स बनाना है लेकिन लेट्स गो बैक टू द लेबोरेटरी ठीक लेट्स इंक्रीज द एनर्जी ऑफ द एक्सेलरेटर फर्दर एंड वी कम बैक टू आवर एक्सपेरिमेंट विद द हेलीकॉप्टर्स व्हाट डू यू एक्सपेक्ट इज गोइंग टू हैपन क्या होने वाला है बताओ क्या निकलेगा वेरी गुड आप लोग बताइए हाँ सॉरी जोर से बोलो एटम्स पार्टिकल्स मोर फंडामेंटल पार्टिकल्स ओके लेट्स ट्राई टू डू द एक्सपेरिमेंट हाँ बूम ओ ये क्या हुआ ये क्या हो गया क्या आ गया यू बिलीव इन डायनासोर्स यस यू हैव सीन वन डायनासोर किसी ने देखा है नहीं देखा ना लेकिन व्हाई डू यू बिलीव क्यों बिलीव करते हो फिर You have seen fossils and you have seen unke footprints, you have seen the bones, isn't it? So you have seen, in some sense, the evidence or the signatures made by dinosaurs. So we believe in dinosaurs, correct? Theek hai, clear hai na yahan tak? Agar samajh nahi aa raha, to just say, please stop, okay? So now let us go to our Big Bang. You understand that we are made out of quarks, which make up the protons, which make up the atoms and molecules and our cells and so on. But at the time of the Big Bang, there were other particles, okay? There were other particles that do not exist anymore. पहले हमारे पास बहुत बड़े-बड़े हैवी हैवी पार्टिकल्स थे जो आज नहीं एग्जिस्ट करते हैं दे आर नॉट स्टेबल ठीक है समझ आ रहा है ना बेटा सो व्हाट हैपेंस व्हेन वी इंक्रीज द एनर्जी ऑफ द एक्सेलरेटर वी रिक्रिएट द बिग बैंग इन अ वेरी टाइनी वॉल्यूम इन अ वेरी फ्लैश टाइम इनसाइड द लेबोरेटरी एंड वी कैन देन गेट पार्टिकल्स that do not exist anymore but we get evidence of those particles that existed at the time of the Big Bang okay so you believe me that we have created particles from energy aaj subah bataya tha na donkey bana ke ki kaise protons ko accelerate karte hain bataya tha bataya yaad hai na तो जब अगर डोंकी भाग रहा है और उसके पास अगर बहुत सारी एनर्जी है यू नो बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी है एंड सपोज दैट ही इज रनिंग एट 100 किलोमीटर एन आवर ही कैन एक्चुअली नॉक ऑफ रास्ते में कोई मोटरसाइकिल रखी है उसको भी गिरा देगा कार है उसको तोड़ देगा एंड सो ऑन यू अंडरस्टैंड दैट पार्ट राइट इट मीन्स दैट एनर्जी एज सच इट कैन बी क्रिएटेड कैन क्रिएट मास विद द इक्वेशन द वन इक्वेशन दैट यू ऑल नो E is equal to mc squared. Is it making sense? तो जब हम कोलाइड करते हैं पार्टिकल्स को प्रोटॉन्स को कोलाइड करते हैं तो इट्स नॉट ओनली द प्रोटॉन्स बट इट हैज मोर एनर्जी इट हैज मोर एनर्जी एंड दैट अवेलेबल एनर्जी इज कन्वर्टेड इन टू पार्टिकल्स
that existed at the time of the Big Bang. Okay, so we have created something like a time machine, because we can go back in time. And what we have found is that so many particles exist. When we did all these experiments, we found that there are so many particles. And scientists are a little bit crazy people also sometimes. So they made such funny cartoons of all the, they don't look like this, I can tell you. Particles don't look like this. ऐसे नहीं लगते वो देखने में, ठीक है ना? ये तो हमने अपने को जब लैब में मन नहीं लगता, क्लास में मन नहीं लगता, तो आप बुक में कुछ डिजाइन बनाते हैं, नहीं करते हैं ना ऐसे कभी कभी, है ना? तो हम लोग ने भी ऐसे ही किया. तो दूसरे दूसरे हमको 6 टाइप ऑफ क्वार्क्स मिले, और हर एक के साथ एक लाइट पार्टिकल और होता है, इलेक्ट्रॉन, म्यूऑन, टाउ, और उसके साथ और भी पार्टिकल्स हैं, ठीक है? आई एम नॉट गोइंग इन टू द डिटेल. So you have 6 quarks. कितने quarks हैं? Okay. अब हम उनका नाम लेंगे, ठीक है? Up, down, charm, strange, top, bottom. कितने funny नाम है ना? लेकिन चलेगा, क्योंकि इनके साथ मिला-मिलाके in various combinations we can make different particles that existed at the time of the Big Bang. ठीक है? So this is the fun that we are doing at the experiment. So अब एक चीज और है कि सुबह आपने सुना था कि प्रोफेसर हिग्स टोल्ड अस अबाउट द हिग्स पार्टिकल, याद है आपको? उससे होता क्या है? वो हिग्स से होता क्या? ज्यादा नहीं समझ आता, इतना आसान नहीं है उसको समझना, isn't it? I mean you heard हिग्स बोसन, करता क्या है हिग्स बोसन, ये नहीं समझ आया, ठीक है ना? चलो हम लोग कुछ और बात कर लेते हैं. आप मुझे ये बताइए कि सबसे बड़ा आजकल आपके माइंड में इंडिया में स्टार कौन है? यू कैन पिक अ बॉलीवुड स्टार और यू कैन पिक अ क्रिकेट स्टार, ठीक है? आप बताइए, एक इधर वाले लॉट में बताइए. विराट कोहली, विराट कोहली इज ही अ वेरी बिग स्टार? एवरीवन अग्रीज? No, they don't agree. आप बताइए. एक नाम बोलो बच्चों. क्या? कपिल देव. ओ सचिन तेंदुलकर. अरे कोई फिल्म स्टार का भी नाम बोल दो. कौन? अक्षय कुमार. ऐसा के, अरे एक नाम वो सब लोग अग्री कर लो कि जो एक जो रियली में बिग स्टार है. अमिताभ बच्चन, एवरीवन विल अग्री? हाँ तुम कर लो. चलो सब लोग अग्री कर रहे हैं कि अमिताभ बच्चन इज अ बिग स्टार, ठीक है? एवरीवन अग्रीज? ओके. अब ऐसे सोचो कि हम लोग इससे भी बहुत बड़े हॉल में हैं, हम लोग सब हैं, ठीक है? टीचर्स भी हैं और एडमिनिस्ट्रेटर्स भी हैं और विजिटर्स भी हैं मेरे जैसे, और बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है? फ्रॉम प्राइमरी स्कूल अप टू द सेकेंडरी स्कूल, ठीक है? कभी कभी होता है ना असेंबली में सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं जैसे, और सब लोग ना आपस में बातें कर रहे हैं. जब जो टीचर्स नहीं होती हैं, स्पेशली जब प्रिंसिपल इज नॉट देयर, तो क्या करते हैं बच्चे? नाचते गाते भी हैं और बातें भी करते रहते हैं पूरे टाइम, ठीक है ना? खूब शोर मचाते रहते हैं और फ्रीली इधर से उधर घूमते रहते हैं, ठीक है? घूमते रहते हैं कि नहीं? बहुत फ्रीली घूमते रहते हैं. अब आप ऐसे इमेजिन करिए, सडनली एक आवाज आती है कोने से, अमिताभ बच्चन इज कम हियर. क्या हो जाएगा? भगदड़ हो जाएगा कि नहीं? भगदड़ हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? सम पीपल विल रन कि मेरा सेल्फी ले लेंगे, कि हम ऑटोग्राफ ले लेंगे, कि हम उनके पास तो पहुंचे किसी तरह, यू नो, ऐसा होगा कि नहीं होगा? ठीक है ना? लेकिन कुछ किया तो नहीं किसी ने, सिर्फ ये पता चला कि अमिताभ बच्चन इज इन वन कॉर्नर. एम आई राइट? समझ आ रहा है ना? तो जो हिग्स बोसोन है हमारा, जो बहुत फैट हिग्स बोसोन है कंपेयर्ड टू द क्वार्क्स, उसका काम यही है. वो एक स्टार है, ठीक है? स्टार मीनिंग जैसे बॉलीवुड स्टार हमने बोला अभी एग्जांपल में, ठीक है? तो
the Higgs just by being present. सारे जो particles हैं ना, हमारे सारे quarks हैं और electrons हैं और बाकी सारे जितने particles हैं, वो सब पहले जब Big Bang हुआ, तो एक बहुत बहुत बड़ा soup जैसे में all these particles were freely roaming around, ठीक है? And जहाँ जहाँ Higgs था, वहाँ वहाँ these particles suddenly got attracted to the Higgs and they felt the field of the Higgs. And that's how they got mass. So एक standard textbook answer तो आप देंगे तो आपको full marks मिल जाएंगे कि because of the Higgs particles get mass. लेकिन शायद समझ में नहीं आएगा, right? But I hope that with this example you are able to understand how particles get mass. ठीक है? थोड़ा थोड़ा समझ आया ना? Okay? तो Higgs के बारे में ज़्यादा चिंता नहीं है. Higgs boson बहुत बड़ा है, okay? It's very very heavy. It's 100 times that of the proton. उसका जो mass है. In addition, it is very rare. Okay? पूरी इंडिया में जितने हम लोग चावल खाते हैं ना एक दिन में, उस सारे चावल का एक बहुत बड़ा ढेर बनाते हैं. ठीक है? हम लोग क्या बनाते हैं? एक ढेर बनाते हैं. उस ढेर के अंदर हमको एक रेड चावल का दाना ढूंढना है. ठीक है? कितना बड़ा काम है कि नहीं? तो उसके लिए हमको बहुत फैंसी डिटेक्टर लेने पड़ेंगे, जो हमारे माइक्रोस्कोप जो हम बात कर रहे थे, बहुत स्पेशलाइज्ड डिटेक्टर्स लगाने पड़ेंगे. ओके? और उसके अलावा Higgs boson decays immediately. तो ये भी नहीं कि it is staying there for you, मुझे देखो मेरी फोटो लो, ऐसा नहीं है. It immediately decays. Okay? तो हम कैसे करेंगे? हमने डिटेक्टर्स लगाए और डिटेक्टर्स को हमने एक्सेलरेटर में लगाया. You saw my accelerator, remember? नीचे हम गए थे ना अंडरग्राउंड, वहां पर in this place, you remember this picture? Mix showed it. You remember this picture? ये क्या है बताओ? ये क्या है? एयरपोर्ट जैसा लग रहा है ना, ये जिनेवा एयरपोर्ट है. ठीक है? और let's see, हाँ, ये जो है सारा, this is जिनेवा, स्विट्जरलैंड on this side, on the other side is France, and then of course we have the accelerator underground. और जो डिटेक्टर्स हैं सारे, वो डिटेक्टर्स इसके ऊपर चलते हैं और डिटेक्टर्स फोटोग्राफ्स लेते हैं जब कोलिजन्स होते हैं तो. ठीक है? तो नाउ वी हैव टू इमेजिन कि हम आज बड़े आराम से वी लिव इन द वर्ल्ड जस्ट बिकॉज ऑफ द करेक्ट मास ऑफ द पार्टिकल्स लाइक द प्रोटॉन एंड द न्यूट्रॉन एंड द इलेक्ट्रॉन. अगर इन पार्टिकल्स का जो मास है वो थोड़ा डिफरेंट होता तो क्या हो जाता? यू नो, वी वुड नॉट बी एबल टू सर्वाइव, देयर वुड बी नो लाइफ. सो दिस इज जस्ट टू एक्साइट यू टू थिंक अबाउट कि व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज ऑफ एनी लाइफ फॉर्म और एनी यूनिवर्स इफ थिंग्स डिड नॉट हैपन द वे दे डिड. ठीक है? ओके. So, do you all know कि जब हम ट्रेन में जाते हैं, ठीक है, एक ट्रेन में हम सब लोग बैठ जाते हैं, बैठ गए, सपोज हम सब एक ट्रेन में बैठे हैं, तो हम लोगों को पता तो नहीं चलता कि हम लोग कितनी तेज जा रहे हैं. जब सब दरवाजे बंद हो जाते हैं, हम सब बैठ जाते हैं, बातें करते रहते हैं एक दूसरे से, ठीक है ना, पता नहीं चलता है ना कि हम कितने तेज जा रहे हैं. Isn't that true? लेकिन हम बहुत तेज जा रहे होते हैं, 100 किलोमीटर एन आवर जा रहे होते हैं ट्रेन में. इज इट ट्रू? ठीक है? सिमिलरली हमारी पूरी सोलर सिस्टम और पूरी गैलेक्सी इज एक्चुअली मूविंग एट अ स्पीड ऑफ 220 किलोमीटर पर सेकेंड. लग रहा है पता कि हम लोग मूव कर रहे हैं? हमें तो नहीं पता चल रहा, हम तो आराम से घूम रहे हैं, राइट? अर्थ के ऊपर तो बहुत आराम से घूम रहे हैं, लेकिन ऑल ऑफ अस टुगेदर वी आर मूविंग. ओके? हम लोग सब एक साथ मूव कर रहे हैं एट दिस स्पीड. तो ये क्यों हो रहा है? दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द क्वेश्चन. वाई आर वी मूविंग? इसका मत, हाँ बोलो. है बेटा?
हाँ बेटा अर्थ तो मूव हो ही रहा है लेकिन हम अर्थ से भी बाहर जा रहे हैं सोलर सिस्टम से भी बाहर जा रहे हैं गैलेक्सी में द होल गैलेक्सी इज मूविंग ओके तो जिस तरह से बट यू हैव अ पॉइंट कि जैसे मून जो है मून इज मूविंग अराउंड द अर्थ ठीक है मून प्लस अर्थ इज मूविंग अराउंड द सन एंड द सोलर सिस्टम इज मूविंग अराउंड अनदर प्लैनेट एंड सो ऑन नॉट प्लैनेट सॉरी अनदर स्टार सिस्टम एंड सो ऑन तो उसी तरह से ये सब जो मूवमेंट्स हैं ये ग्रेविटी के वजह से होते हैं डू यू अग्री मून गिर क्यों नहीं जाता कहीं हम क्यों नहीं गिर जाते अर्थ से हम खुद ही क्यों नहीं गिर जाते हम उड़ क्यों नहीं जाते क्योंकि हम ग्रेविटी से चिपके हुए हैं इजंट इट हम लोग चिपके हुए अर्थ के साथ वी आर बाउंड टू द अर्थ तो उसी तरह से जो ये मूवमेंट हो रहा है द सोलर सिस्टम इज रिवॉल्विंग एट अ स्पीड ऑफ 220 किलोमीटर पर सेकेंड तो क्या है वहां वॉट इज आउट देयर ये सारे भी क्वेश्चन हमें आंसर करने हैं एंड यू विल फाइंड द आंसर्स यंग किड्स तुम लोग को पता लगाना पड़ेगा करोगे ना पता लगाओगे आगे बढ़ के सॉरी वेरी गुड आई वॉन्टेड समबडी टू स्पॉट इट यू नो दैट इज व्हाई इट वॉज देयर सो यू अर्न अ सीएमएस बैच यू विल गेट वन ठीक है उसने क्या बताया बच्चे ने लोग यहां से देखो इसमें क्या गलती है इस वाले स्लाइड में 5% एक्स्ट्रा है ना इसमें करेक्ट ठीक ओके सो नाउ वी वांट टू नो द आंसर टू द मैटर एंड एंटी मैटर प्रॉब्लम कि भाई अगर हम इक्वल अमाउंट ऑफ मैटर और एंटी मैटर बना था तो व्हाई आर वी हियर हम मैटर कैसे रह गया ज्यादा दीज आर द काइंड ऑफ क्वेश्चन दैट वी आर लुकिंग फॉर और जो हमने पहले बताया कि सोलर सिस्टम इज मूविंग गैलेक्सी इज मूविंग जो कैलकुलेशंस किए हैं सब बड़े बड़े साइंटिस्ट ने उन्होंने ये बताया कि देर इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मास समवेयर आउट देयर एंड वी आर ओनली 5% दैट्स द मीनिंग ऑफ दैट 5% ऑन टॉप 5% विजिबल ओके तो 95% कहाँ है इमेजिन 95% हमें पता ही नहीं लग रहा कि क्या है एंड जब साइंटिस्ट को पता नहीं चलता कि क्या है तो बस वो एक अजीब सा नाम दे देते हैं उसको और उसका नाम है डार्क मैटर ओके डार्क मैटर एंड डार्क एनर्जी क्यों क्योंकि हमें पता नहीं वो है क्या सो यू विल ट्राई टू हेल्प फाइंड व्हाट इज डार्क मैटर एंड वेयर एंड व्हाट इज डार्क एनर्जी ठीक है समझ आ गया कॉन्सेप्ट डार्क मैटर का क्यों होता है थोड़ा थोड़ा समझ आया अगर मैं यहाँ पे छुप जाऊँ अंदर इसके अंदर और अगर मैं बहुत बड़ा मैग्नेट स्ट्रॉन्ग मैग्नेट लेकर छुप जाऊँ अंदर और तुम सब लोगों के जूते जो हैं वो मैग्नेटिक हैं तो तुम लोग को थोड़ा थोड़ा तो फील होगा ना कि मैग्नेट है कहीं चाहे मैं दिख नहीं रही हूँ इज दैट करेक्ट बिल्कुल उसी तरह से ये मूवमेंट का पता चलता है ओके सो नाउ क्वेश्चन टाइम क्वेश्चन पूछूंगी अब मैं ठीक है How much is, no, what is the circumference of the Large Hadron Collider? ये तो सबको पता है ठीक है चलो this was an easy question. दूसरा पूछते हैं आप बताना चाहती थी मैडम sorry. I will ask another question. So the other question is, let me think a little more. Okay. So Which is the fraction of visible matter? नहीं सबको पता है ओहो ये भी easy question हो गया थोड़ा और difficult पूछना पड़ेगा How much does the Higgs boson mass? How many times is that from the proton? ये भी पता है सबको ओह so these are very easy questions. चलो फिर मैं थोड़ा सा डिफिकल्ट वाला पार्ट के ऊपर पहुंचती हूँ क्वार्क्स के नाम पूछती हूँ सिक्स एक एक करके डोंट गिव द आंसर्स प्लीज एक एक करके ओके तो यस वन तुमको तो सब आंसर्स मालूम है तो तुम बैठ जाओ तुमसे नहीं पूछूंगी मैं लेट्स गो हियर एंड देन वी विल गो ऑन दिस साइड वन बॉय वन गर्ल ओके ओके अब हो गया ठीक है देन डाउन अरे बेटा इधर आना था कोई बात नहीं डाउन हो गया अप डाउन हो गया दिस टाइम यू कम हियर
Give it to a girl. And then a boy. Charm. So up, down, charm. Teen ho gaye. Chautha, ab ladke ko dena. Nahi to wo bolega. Stretch. Stretch ho gaya. Okay. Huh? Top. Bottom. Everyone knows the quartz. अब मैं अगले बार जब आऊंगी तो मैं एक बहुत कॉम्प्लेक्स पजल लेकर आऊंगी जिसमें कि यू विल मेक फॉर मी द रियल पार्टिकल्स दैट एग्जिस्ट इन नेचर एंड द पार्टिकल्स दैट एग्जिस्टेड एट द टाइम ऑफ द बिग बैंग विद द क्वार्ट्ज. ठीक है, अगले बार करेंगे वो वाला एक्सरसाइज. सो डू यू बिलीव दैट साइंस इज यूजफुल? Do you believe that you have science in your pocket? No. क्या होता है पॉकेट में जिसमें कि बहुत सारी साइंस है? एग्जाम्पल दो. मोबाइल हो गया एक. अब हाँ सॉरी नहीं समझ आ रहा बेटा. कैन यू गिव द सो गाड़ी में GPS यूज करते हैं? ओला उबर यूज करते हैं कभी कभी? तो GPS को यूज करने में विच साइंस इज यूज्ड, इसका आंसर बताओ. नो ठीक है, वो सॉर्ट ऑफ ठीक है, इट इज देयर बट इट्स नॉट द प्राइमरी ड्राइवर. WWW तो यूज करते ही हैं. सो विच इज द मेजर साइंटिफिक प्रिंसिपल विच यू कैन नॉट इमेजिन कैन बी यूज्ड इन रियल लाइफ फॉर GPS? GPS का बताइए. तुम्हें सब मालूम है हाँ, तुम तो यहाँ आ जाओ मेरे पास. वेरी गुड, वेरी गुड. सो ही सेज थियोरी ऑफ रिलेटिविटी. बिग हैंड फॉर अब्दुल. अब्दुल वेरी गुड, ब्रावो. यू गेट अ CMS बैच. तुम्हें दे दिया तो नहीं पहले मैंने अभी? हाँ आ जाओ इसके लिए तो मिल जाएगा. वेरी गुड, वेलकम. सो अब्दुल गेट्स अ CMS बैच. Well done, beta. So, GPS में क्या होता है? That there are satellites out there which map the distances, correct? And when your car is moving, if we do not correct for relativity, we will make a mistake of 5 meters every second. तो आपको पहुंचना है दिल्ली और आप पहुंच जाएंगे कलकत्ता. समझ रहे हैं? इतना गलती हो सकती है. अगर यू स्टार्ट फ्रॉम इन द रॉन्ग डायरेक्शन. सो यू ऑल बिलीव एंड आई होप यू आर कन्विंस्ड दैट रिसर्च एंड डेवलपमेंट R&D रिसर्च में बीइंग अ साइंटिस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बिकॉज आइंस्टाइन ने तो नहीं सोचा था कि 50 साल के बाद मेरा रिलेटिविटी का फॉर्मूला से GPS ड्राइव करेंगे लोग. नहीं सोचा था ना. सिमिलरली जब WWW बना था जैसे कि मिक ने सुना. Very good. So do you know that he is now Sir Tim Berners-Lee? He is Tim Berners-Lee. He has been knighted by the Queen in United Kingdom. And he is now Sir Tim Berners-Lee. And he leads the World Wide Web Consortium of the world. So bravo and big hand. Tumko chocolate bhi milegi. Aur ek CMS badge. Do to badge hoge tumhare paas. कॉलेज बैच. कौन सा कॉलेज है? वेरी गुड, ब्रावो. ओके सो यू सी नाउ यू नो दीज थिंग्स ऑलरेडी. दोनों आंसर्स आपने दिया, ठीक है ना? दोनों आंसर्स आपने दिया, रिलेटिविटी भी और मोबाइल फोन्स का भी आंसर दिया. नाउ लेट अस डिस्कस जस्ट फॉर फ्यू मिनट्स अबाउट अ वेरी बिग प्रॉब्लम. दिस प्रॉब्लम is very much prevalent in India just because you know we are so many. Cancer ke bare mein to humne sabne suna hai, right? Have you heard about radiation therapy? Sabne suna radiation therapy ke bare mein, right? Radiation therapy ke bare mein kisne nahi suna? Haath upar karo. Sabne suna hai, correct? Aapko nahi malum hai radiation therapy ke bare mein? Koi baat nahi. Aisa hota hai na jaise ki टॉर्च को जलाते हैं तो लाइट निकलती है, राइट? अगर मेरे बॉडी में एक ट्यूमर हो जाता है ना, उसमें कैंसर है, ओके? तो हम रेडिएशन मतलब फोटॉन्स विद अ लॉट ऑफ एनर्जी हम बॉडी में शाइन करते हैं लाइक अ टॉर्च, ठीक है?
और उससे हम जो ट्यूमर होता है उसको जला देते हैं. इज इट मेकिंग सेंस? समझ आ रहा है? हाँ, इट्स ओके ना. तो वो जो टॉर्च जब मैंने जलाई, डॉक्टर ने ट्रीटमेंट दिया, तो ऑब्वियसली लेट अस सपोज कि वो ट्यूमर जो है वो छुपा हुआ है बॉडी के अंदर, कहीं लिवर के नीचे है या लंग्स के नीचे, हार्ट के पीछे, तो वो कैसे करेंगे उसको टारगेट अगर वो टॉर्च रेडिएशन का जलाएंगे? तो वो तीन चार डायरेक्शन से टॉर्च जलाएंगे, करेक्ट? इधर से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, जिससे कि वो बीच में एक सेंटर में गोला जो ट्यूमर है उसको जला सके, करेक्ट? लेकिन उसमें क्या होगा, एक प्रॉब्लम भी है कि जो हेल्दी टिश्यू है हमारा, जो बाकी ऑर्गन्स हैं, उनको भी तो रेडिएशन मिल रहा है ना, इजंट इट? सो व्हाट हैपेंस टिपिकली इज दैट फॉर द कैंसर पेशेंट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सर्वाइव द साइड इफेक्ट्स ऑफ रेडिएशन, ओके, ऑफ रेडिएशन थेरेपी. इंडिया में एवरी ईयर 1 मिलियन मतलब क्या हुआ, 10 लाख, 10 लाख नए केसेस ऑफ कैंसर एवरी ईयर निकलते हैं. उसमें से 1 लाख जो होते हैं दे आर रिटर्निंग पेशेंट्स. तो मतलब 10 लाख लोग हर साल इस डिजीज का शिकार होते हैं. पिछले 5 सालों में करीब 10 लाख लोग की जान गई है विद कैंसर इन आवर कंट्री. तो जो पार्टिकल फिजिक्स है, अब हम वापस सर्न में पहुंच जाते हैं, ठीक है? सर्न में हम क्या करते हैं, एक्सेलरेटर बनाते हैं, ठीक है? यू रिमेम्बर एक्सेलरेटर का नाम तो याद है अभी तक कि भूले? नहीं भूले ना अभी. तो एक्सेलरेटर में हम क्या करते हैं, प्रोटॉन्स को पुश करते हैं. और जब हम रेडिएशन थेरेपी करते हैं तो हम फोटॉन्स यूज करते हैं, मतलब लाइट यूज करते हैं, ठीक है? लेकिन अगर हम लाइट ना यूज करें और प्रोटॉन यूज करेंगे तो प्रोटॉन विल गो डायरेक्टली टू द ट्यूमर एंड किल द ट्यूमर. इट विल नॉट अफेक्ट द हेल्दी टिश्यूज. ये एक प्रॉपर्टी होती है प्रोटॉन्स में एंड अदर हैवियर पार्टिकल्स में कि अगर हम उसको शूट करेंगे बॉडी के अंदर तो वो जाके एक ही पॉइंट पर सारी एनर्जी अपनी डिपॉजिट करेंगे. समझ रहे हैं? तो उससे क्या होगा कि हेल्दी टिश्यू डैमेज नहीं होगा, ओके? दैट इज कॉल्ड प्रोटॉन थेरेपी. क्या बोलते हैं उसको? जब क्वेश्चन आएगा ना कि वो कि कैंसर के नए इलाज क्या हैं, तो आप बता पाएंगे ना, प्रोटॉन थेरेपी, ठीक है ना? लेकिन हमारे कंट्री में ये इलाज इस अगस्त से शुरू हुआ है और बाहर की कंट्रीज में ये इलाज 20 साल पहले शुरू हो चुका है. आप समझ रहे हैं मेरी बात? फर्स्ट मशीन फॉर प्रोटॉन थेरेपी हैज बीन इंस्टॉल्ड इन द चेन्नई अपोलो हॉस्पिटल इन अगस्त 2019. तो हम काफी पीछे हैं ना इसमें, इजंट इट? तो हम कुछ करेंगे ना इसके बारे में, हम कोशिश करेंगे इसके बारे में, ठीक है? और जो सेकंड मशीन है वो अभी अभी डिलीवर हुई है बॉम्बे में, टाटा कैंसर हॉस्पिटल है वहां पर अभी एक सेकंड मशीन डिलीवर हुई है, ठीक है? तो पूरी कंट्री में जहां पर 10 लाख कैंसर पेशेंट्स हैं वहां ये दो मशीनों पर, जिसमें कि एक मशीन में एक साल में अगर 500 पेशेंट्स भी हमने ट्रीट कर दिए तो भी हमारी जो एक नीड है वो कहीं फुलफिल नहीं होती है एट दिस मोमेंट ऑफ टाइम, ठीक है ना? अब मैंने आपको छोटा सा एक हिंट दिया था कि प्रोटॉन थेरेपी इज गुड फॉर कैंसर ट्रीटमेंट, लेकिन प्रोटॉन भी एक बहुत छोटा पार्टिकल है. अगर हम और बड़ा पार्टिकल लें, ठीक है ना, अगर हम एक आयन लें, आपको पता है आयन क्या होता है? मालूम है ना सबको? आयन तो मालूम होगा, कार्बन आयन सबको पता है? नहीं मालूम? कार्बन का एटम तो पता है सबको, कितने होते हैं उसमें प्रोटॉन्स, ठीक है? 12 प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, 12. उसमें से अगर हमने इलेक्ट्रॉन को उड़ा दिया बाहर तो वो आयन बन गया, ठीक है? समझ आ रहा है ना? समझ आ रहा है कि नहीं? थोड़ा थोड़ा पढ़ना इसके बारे में जाके, ठीक है? तो कार्बन हैवी हो गया, बस इतना समझ लो कि कार्बन बिकम्स हैवियर देन द प्रोटॉन 12 टाइम्स हैवियर.
तो अगर हम कार्बन को एनर्जी देके भेजेंगे ट्यूमर के अंदर, तो वो जहां प्रोटॉन के 5 सेशन चाहिए मुझे ट्रीटमेंट के, वहां कार्बन के 1 ट्रीटमेंट से आई विल बी रिलीव्ड ऑफ माय कैंसर. डज इट मेक सेंस? समझ आ रहा है ना? समझ आ रहा है ना? सोचो कि एक नीडल से लेके हम कुछ एक पिंपल को साफ कर रहे हैं, और अगर नीडल के बजाय अगर हम एक मोटी सलाई लेके करेंगे तो जल्दी साफ होगा ना. ठीक है, क्लियर हो रहा है ना? तो दैट इज कॉल्ड हैड्रॉन थेरेपी. क्या बोलते हैं उसको? रिमेंबर द लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, है ना, LHC एंड हैड्रॉन थेरेपी. अब हैड्रॉन थेरेपी इज समथिंग न्यू, ब्रांड न्यू फॉर आवर कंट्री. और आज की तारीख में हमारी कंट्री में देयर इज लिटरली नोबडी थिंकिंग अबाउट इट. ओके, तो तुम सबके पास क्या है? एक गोल्डन चांस. क्या है? टू स्टडी अबाउट दिस, टू वर्क इन दिस डायरेक्शन, टू मेक मशीन्स एंड टू मेक इन इंडिया दीज मशीन्स विच वी कैन नॉट ओनली ट्रीट आवर ओन कंट्रीमैन बट वी कैन ऑल्सो एक्सपोर्ट दीज मशीन्स टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. ठीक है ना? It's a good goal to have. We may not be able to do it, but it's a good goal to have. Okay? So this is the use of accelerators in medicine. Aur detectors ka to aapko pehle bhi bataya tha, WWW ka sabko pata hi hai. Aur in sab cheezon mein sirf ek hi cheez ke bare mein main baat karungi, education and training. So when I was sitting on the other side like you in school or college mein bhi, कैलकुलस पढ़ना शुरू कर लिया आप लोगों ने? कैलकुलस कोई पढ़ रहा है? नो मैम. नो, आप लोग पढ़ रहे हैं. अब्दुल तो सब कुछ कर रहा है. हाँ, वेरी गुड. सो जब हम कॉलेज में पहुंचे तो कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस, डिफरेंशियल कैलकुलस, इतना कॉम्प्लिकेटेड पॉलीनोमियल इक्वेशन, ये वो, तो मुझे समझ में नहीं आया कि ये सब क्या है और ये कहाँ अप्लाई होगा. बट टुडे, आज की तारीख में आज के स्टूडेंट्स के पास कोई एक्सक्यूज नहीं है कि तुम्हें क्यों नहीं समझ में आएगी कोई भी चीज, बिकॉज यू हैव ऑल काइंड ऑफ रिसोर्सेज ऑन द इंटरनेट. एम आई राइट? खान एकेडमी के बारे में तो सुना ही होगा. यस मैम. यहाँ से आवाज नहीं आई. खान एकेडमी के बारे में पता है? यस मैम. पता है? यस मैम. जोर से बोलना होता है. नो मैम की यस. एनीवे, तो आज की तारीख में इफ यू वांट टू फाइंड आउट समथिंग, क्या करते हैं आप सबसे पहले? गूगल. ठीक है ना? तो गूगल भी कहां से आया? WWW से. सो यू जस्ट नीड टू लुक फॉर द रिसोर्सेज टू अंडरस्टैंड द आंसर्स टू योर प्रॉब्लम्स. ठीक है? तो व्हाट CERN हैज बीन डूइंग इज एसेंशियली ट्राइंग टू लुक फॉर आंसर्स, एंड इन दैट वी हैव बीन एबल टू गिव to the society a lot of useful things. Do you agree? तो हमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ना होगा ना, isn't it? We have to really race ahead. एक बात बताइए, अगर आपके पास खूब सारे पैसे होंगे और आपको बोला जाए कि please go and buy one iPhone, तो आज की तारीख में कौन सा iPhone खरीदेंगे आप? 11. सही है? क्या खरीदेंगे? 11 iPhone. मैं तो बोलूंगी कि 5 खरीद लो, उतने में ही काम चल जाएगा. बट हु वांट्स 6 चल जाएगा? 11 चाहिए हमें. ठीक है ना? तो उसी तरह से जब हमें अगर ट्रीटमेंट्स में, एजुकेशन में, टेक्नोलॉजी में, हर जगह हमको आईफोन 11 ही चाहिए, हम क्यों पीछे रहे किसी भी चीज में? इजंट इट करेक्ट? वी शुड नॉट बी प्लेइंग द कैच अप गेम, वी शुड नॉट बी प्लेइंग द कैच अप गेम कि भाई अभी दुनिया तो जा रही है आईफोन 11 में और हम आईफोन 5 में चिपके रहेंगे. ठीक है? आई एम सेइंग करेक्टली और नॉट? ठीक है? तो नाउ दैट पार्ट इज ओवर. जो मैंने अपनी जिंदगी में काम किया है, CERN में क्या किया है, मैंने आपके साथ शेयर किया. डिड यू अंडरस्टैंड अ लिटिल बिट ऑफ दैट? क्वेश्चंस, किसी को क्वेश्चंस है मेरे से पूछने के लिए? नहीं तो मैं पूछूंगी. पूछू? ठीक है, सोचना पड़ेगा. तुम लोग बहुत ज्यादा तेज हो, तुमको सब आंसर्स मालूम है, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछना पड़ेगा. हाँ बोलो बेटे, क्वेश्चन इधर बेटा. हाउ डू वी जॉइन CERN? गुड क्वेश्चन. अभी चलते हैं पढ़ाई के मामले में.
बहुत पढ़ना पड़ेगा पहले तो ठीक है यू हैव टू स्टडी यू हैव टू यू आर इन विच ग्रेड हाँ नाइन्थ है तो अभी ट्वेल्थ करेंगे पहले एंड देन यू विल चूज द सब्जेक्ट यू वॉन्ट टू स्टडी वेदर यू वॉन्ट टू डू इंजीनियरिंग Because particle physics is not only about writing equations in a book. You have seen that, right? It's also about software, hardware, mechanical, electrical, electronics, and what have you, right? So the only one piece of advice that I will give all my children here is that whatever you choose, you have to become an expert in that field. That is important. ठीक है ना? You can choose any subject of your liking. But you must become the expert in your field. Okay? Any other questions on this side? Okay. So, question. How old is the universe? So, how old is the universe? सबको पता है answer. Now, this is a little unfair. आप बताइए. I want some girl from behind, okay? So first, give her the microphone. 13.8 billion. Arey, wow, lovely. What's your name, beta? Harshita, come here. Sorry, girls and boys here. Sorry. Come, Harshita. Okay, what is the speed at which we are all moving together? कोई वहां वाले कोने में बताइए कोई 222 किलोमीटर पर सेकेंड 22 हो गया फ्रॉम 10 220 किलोमीटर 220 श्योर यस मैम कम आ जाओ मैम अब तुम लोग की चांस है ठीक है इजी क्वेश्चन पूछू कि डिफिकल्ट इजी पूछू ठीक है ओके how many experiments are there on the LHC and you have to name all four of them difficult bhi hai easy bhi hai tumse nahi puchungi abdul aur tum bolna bhi nahi abhi beech mein sorry theek hai know that you know bolo who wants to try the four experiments koi to haath uthao ha chalo he will try मैंने तो बता दिया एक पार्ट ऑफ द आंसर तो अनफॉर्चुनेटली फोर एक्सपेरिमेंट्स बोल दिया मैंने कोई बात नहीं यू गिव मी द नेम्स सीएमएस हां एटलस एलिस एलएक्सबी ब्रावो वेरी गुड तो देखो तो नहीं हो रहा हम बैठे बैठे हां श्योर चलो बढ़िया गुड कम हियर व्हाट यू गॉट वन देन यू सिट डाउन अभी आई विल गिव अदर पीपल अ चांस ठीक है या Okay, so the question now will be on. This is a difficult one, but I will try. Okay, how many people are there in CMS working together? Wait, huh? Wrong. 5,000. Who said 5,000? Ajao. 13,000 is in at CERN. 5,000 is in one experiment. So please come. Who said 5,000? Please come. Okay, so now we've got here some winners of the CMS badge. Naam bolo beta, you are Harshita. Harshita gets the CMS badge. And also a chocolate. All the best, beta. What about you? What's your name? Musammil. Musammil gets a CMS badge as well. There you go, and you get a chocolate as well. All the best. Ali Khan gets a CMS bag. Big hand of applause for him. Look at him. All the best. Very good. Aaj to khatam hone lage. Oh, so let's go further. Maybe you are wondering ki how did I go to CERN? Is anybody wondering that? Yes. कोई कोई तो मैं सोचती हूँ कि अपने बारे में बताती हूँ बताऊँ ऐसा तो नहीं लगेगा कि मैं शो ऑफ कर रही हूँ पक्का थोड़ा थोड़ा ब्रैग कर लूँ ओके सो आई कम फ्रॉम झांसी
ठीक है, झांसी के बारे में तो सुना होगा. ओके, सो दिस इज द स्कूल, दिस इज माय स्कूल. ओके, दिस इज माय स्कूल असेंबली एंड दिस इज माय फिजिक्स टीचर सिस्टर एक्विलिना एंड दैट्स मी इफ यू डोंट रिकॉग्नाइज मी. ये दैट इज मी making my first science model. Okay, my first science model was to make an electric crane. I studied in an all girls school, so there were never interactions between different schools, because in those days it was not easy to take all the girls out from one school to the other. So you are very lucky and to be living in this time. And in this particular moment we had an inter-school competition. So my teacher encouraged that some of us should participate, and my first model also won me the first prize in this inter-school competition. Okay, so this was great. You know, Archana, I used to be Archana girl before shaadi se pehle, you know, and I was very happy, you know, very good, first prize, yay, you know. स्कूल में एग्जाम हुए, उसमें भी गुड मार्क्स, यू नो, फर्स्ट क्लास एंड ऑल दैट जो होता है हमारे यहाँ, बहुत बढ़िया. तो सेंट फ्रांसिस से करके खत्म, आई वेंट टू वाराणसी टू डू माय अंडर ग्रेजुएट एंड माय ग्रेजुएट स्टडीज. ठीक है, एमएससी एंड बीएससी आई डिड फ्रॉम बीएचयू. बीएचयू में भी थोड़ी शैतान थी मैं, तो इट वॉज नॉट ओनली स्टडींग, आई यूज टू डू अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स में, बैडमिंटन में, वॉलीबॉल में, थिएटर में, ये सब करती रहती थी. तो आई गॉट अ लॉट ऑफ, इफ यू कम टू माई हाउस यू विल सी आई हैव अ वॉल फुल ऑफ दीज काइंड ऑफ लिटिल कप्स, यू नो, छोटे छोटे, यू नो, दौड़ने के लिए 200 meters, 400 meters, ये सब करती रहती थी. सो वहाँ पर भी व्हेन आई फिनिश्ड माई मास्टर्स आई वॉज फर्स्ट इन माई क्लास एंड आई गॉट अ गोल्ड मेडल एज वेल व्हेन आई फिनिश्ड माई मास्टर्स. ओके, तो कितना बढ़िया लग रहा है ना सुनने में, गोल्ड मेडल एंड ऑल दैट, अच्छा लगता है ना सुनने में, सही है ना, वेरी गुड. नाउ आफ्टर फिनिशिंग माय मास्टर्स आई वेंट टू डू अ पीएचडी इन दिल्ली यूनिवर्सिटी. एज अ गर्ल आई एम श्योर यू ऑल, व्हेन यू विल ग्रो अप यू विल रियलाइज दैट इन दीज डेज थिंग्स आर वेरी डिफरेंट, बट व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप माय पेरेंट्स स्टार्टेड गेटिंग वरीड कि भाई अभी ये पीएचडी करेगी तो ये शादी कब करेगी, यू नो, इजंट इट. तो इस तरह के प्रेशर्स आना शुरू हो जाते हैं एंड इट्स नो वन्स फॉल्ट, इट्स आवर सोसाइटी एंड इट्स द वे आवर कल्चर इज, वेयर द गर्ल्स आर वेरी प्रोटेक्टेड एंड नॉट सॉर्ट ऑफ, इट्स नॉट सीन करेक्ट टू जस्ट लेट देम कंटिन्यू अ करियर, यू नो, फॉर इन्फिनिटी. भाई कब खत्म हो रही है पीएचडी आपकी, झोला लटका के चली है फिजिक्स पढ़ने. सोचिए आप कि फिजिक्स जैसा सब्जेक्ट, और वो भी एक लड़की, इट्स इन द टाइम व्हेन आई स्टडीड इट वाज रादर अनकॉमन, आई वाज द ओनली गर्ल इन अ क्लास ऑफ 42 बॉयज, यू नो, इन माय मास्टर्स क्लास. तो ये ऑलरेडी एक प्रेशर होता है कि आप कोने कोने में बैठ गए, वहाँ सारे लड़के बैठे हैं, वो ही कर रहे हैं, आप बैठे चुपचाप से, कॉन्फिडेंस भी नहीं बन पाता है ज़्यादा. बट देन यू नो दिस इज द कैपेसिटी दैट पर्टिकुलरली द गर्ल्स एंड ऑल्सो द बॉयज, इट्स नॉट ओनली द गर्ल्स, बिकॉज बॉयज को भी कई बार चैलेंजेस होते हैं हाउ टू मूव अहेड, हाउ टू आस्क क्वेश्चंस एंड रियली मूव अहेड ऑफ दिस काइंड ऑफ सोशल चैलेंजेस. उनके ऊपर भी प्रेशर होता है कि दे हैव टू बिकम अ ब्रेडविनर वेरी सून, इजंट इट. तो सबको चैलेंजेस आते हैं एंड व्हेन आई फिनिश्ड माय, व्हेन आई वाज डूइंग माय पीएचडी आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू गो फॉर वन कॉन्फ्रेंस इन मुंबई. ठीक है, तो ऑलरेडी ये एक बड़ी स्टेप थी कि भाई दिल्ली से निकल के आप बॉम्बे जाएंगे. तो फॉर्चुनेटली पेरेंट्स सेंट मी और वहाँ मुझे एक ऑफर मिली व्हेन माय वर्क वाज अप्रिशिएटेड दैट आई कुड गो टू सर्न फॉर 3 months. ओके, तो दैट वाज माय फर्स्ट चांस टू गो टू सर्न एंड आई वेंट टू सर्न. दिस वाज, दिस पिक्चर इज फ्रॉम 1987. ओके, आप लोग तो पैदा भी नहीं होते शायद. सो इन 1987 मैंने पहली बार इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट्स देखे, मैंने कभी देखा नहीं था इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट्स. एंड मैंने आपको बता नहीं सकती हूँ कि कितनी मुझे घबराहट होने लगी, क्योंकि जितना भी मैंने फर्स्ट क्लास एंड गोल्ड मेडल एंड बेस्ट इन क्लास का जो मैं अपना यू नो स्वैग लेके घूमती थी, वो सब जमीन के अंदर, यहाँ तो मुझे कुछ नहीं आता, ऐसी फीलिंग होने लगी, यू नो. And I was wondering how am I going to proceed
इसी बीच में यू नो आई गॉट मैरिड ऑल्सो आई हैव अ सन एज वेल उसी पीरियड में 1988 में आई हैड माई सन बट देर मस्ट हैव बीन समथिंग इन माई वर्क दैट अर्न्ड मी अ ईयर वन ईयर एट सर्न ड्यूरिंग दैट पीरियड बिकॉज देर वॉज अनदर कॉम्पिटिशन दैट आई वन एंड आई गॉट वन ईयर टू बी एट सर्न तो ये छोटी सी कहानी थी कि जब मैं सर्न में वापस पहुंची आफ्टर फिनिशिंग माई पी एच डी फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड फीलिंग कि मुझे कुछ नहीं आता है इतनी घबराहट में मैं वहाँ थी दैट आई डिसाइडेड कि मैं एज अ क्रेजी पर्सन एक सेकेंड पी एच डी करूँगी इमेजिन तो पी एच डी तो मैं कर चुकी थी लेकिन मुझे बिल्कुल भी इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ भी नहीं मालूम था सो आई स्टार्टेड स्टडीइंग इन जेनीवा यूनिवर्सिटी एंड आई डिड अ सेकेंड पी एच डी फ्रॉम ओ उल्टा हो रहा है सॉरी ये क्या हुआ हार्डवेयर पर्टिकुलरली जो हमारे कंट्री में इतना नहीं एक्सपोजर मिलता है एंड देन व्हाइल आई वाज फिनिशिंग द पीएचडी हुआ ये कि बीच में उन्होंने मुझे बोला कि यू हैव टू पास एन एग्जामिनेशन नाउ मैंने कहा ये क्या बीच में चक्कर आ गया एग्जाम पास करना पड़ेगा तो एग्जाम पास करना है फिजिक्स में हाई एनर्जी फिजिक्स में प्लस दैट एग्जाम विल बी इन फ्रेंच अब आप सोचिए जरा है कि नहीं मुसीबत हाँ इस मुसीबत से अब कैसे टला जाए अब मैंने सोचा कि उसको जाने दो पीएचडी को अब मैं नहीं करूंगी उसको But you know, something inside tells you you can't abandon. You have taken up a challenge. उसको हम abandon कैसे करें? तो मैंने अपना Indian जुगाड़ निकाला. मैंने एक tutor पकड़ा. You know, tutors जैसे हम tuition करते हैं ना यहाँ पर. It is a very Indian concept. So I found somebody who was a senior student. मैंने कहा please मुझे help कर दो थोड़ा सा. मुझे थोड़ा सा समझाओ ये. एक तो French में एक सब कैसे लिखना होगा. And जो content है. You know, especially PhD करने के बाद I got married, I had my son and all that. I had half forgotten all what I had learned before. तो बड़ा difficult period रहा, long story short, and I finally managed to pass my examination with honors in the Geneva University and got my second degree in PhD degree, which is called a DSc actually. So ये सब करते कराते करीब 10 साल निकल गए एंड आई स्टार्टेड वर्किंग इन साइड सर्न और मुझे एक एक साल के कॉन्ट्रैक्ट्स पे मैंने काम किया यू नो इन दिस पीरियड यू सी आई एम इन माय लैब हियर एंड आई एम इन द सेम प्लेस दिस पिक्चर हैज बीन टेकन 15 20 इयर्स अगो एंड दिस इज इन द सेम डिटेक्टर दैट यू हैव सीन इन द वीडियो यू पहचान रहे हो या सो दिस इज अ पिक्चर व्हेन आई स्टार्टेड वर्किंग इन अंडरग्राउंड इन द अर्ली डेज तो ये सब करते कराते I got experience in a particular technology. Okay, that's what I was trying to make a point to you all. कि एक particular चीज आप पकड़ लें और दुनिया में आप उसके world expert बन जाएं. Do you see what I'm saying? एक field पकड़े और world में कोई उससे कोई आपसे at least जो top 10 में आपका नाम आए. आप इस पोजीशन पे अपने को ले आए उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन ऑफ कोर्स व्हाट इज वर्थ इट अगर उसमें मेहनत नहीं है ठीक है जो इजी काम है वो तो बहुत लोग कर रहे हैं इजंट इट इफ इट इज वर्थ डूइंग इट्स वर्थ डूइंग वेल तो मेहनत से करिए काम और आप एक्सपर्ट बनिए अपने सब्जेक्ट में तो कुछ ऐसा हुआ और ये मैं आज बहुत फक्र से आपके सामने बोल रही हूँ लेकिन जो वक्त बीता है उसमें जो स्ट्रगल्स हुए हैं वो सब तो अब मैं सब गिनूंगी नहीं ना आपके सामने बट यू विल रियलाइज दैट फॉर 10 ईयर्स आई कंटिन्यूसली वर्कड विदाउट एनी हॉलीडेज विदाउट एनी वीकेंड्स एंड आई कंटिन्यू टू वर्क इन सच अ वे इन माई लैब दैट आई क्रिएटेड अबाउट 5,000 डिटेक्टर्स विच वर देन इंस्टॉल्ड इन दिस एक्सपेरिमेंट ओके तो ये एक माइलस्टोन रहा एंड आई लर्नड अ लॉट इन दिस पीरियड Now you heard several times Kansai European Polar Research Nuclear. You heard that, hai na? CERN European. European. You heard that word, right? तो जो CERN में
non-Europeans go, you are not, you are not given a job if you have the wrong nationality, and I had the wrong nationality because I was an Indian and I'm not European. लेकिन जब मुझे 10 साल के बाद मैंने इतना काम किया तो मुझे ये बोला गया that we need somebody of your expertise at CERN and we will allow you to apply. क्योंकि आप तो apply भी नहीं कर सकते otherwise. You know, if you apply and you write nationality Indian, वो application बाहर. ठीक है ना? तो I was allowed to apply after 10 years of working at CERN. And that's the time when the jury of 12 people, 11 out of 12 said, she is the best candidate and we want her at CERN. And that's when I got my CERN job, okay? So once I got, thank you, once I got my CERN job, of course I was delighted and I continued to work. I have a patent of detectors in my name. And with those kind of new detectors, I prepared a new, completely new technology for CMS. The one that you saw the video. You saw the video, remember? Bade-bade detectors lagaye ja rahe hain, correct? So, wo jo bade detectors hain, those are my detectors, and I have proposed this detector to CMS, and in 10 years, I was able to convince the whole of CMS management and CERN management that these are excellent detectors to improve the physics output and also the industrial output for CMS and for CERN. So, those detectors approved, okay, lag rahe the, jo aapne video dekha, theek hai? Aur usme maine bahut Indian collaborators ko involve kiya, 4-5 jagah country mein labs banaye and so on. So, just to say that this has been a very exciting journey. So, kyunki mujhe itna mauka mila aur maine mehnat bhi kari. So I had opportunity to work with students and jo kaam aap dekh rahe hain yahan par main sab ye students hain kuch colleagues hain aur policy makers hain main sab ke sath kaam karti hu aur aaj mere ko CERN ne south asia ka development director banaya hua hai. So south asia ka matlab kya hua mere liye? To south asia is India, isn't it? I will work in India. Why should I spend more and more energy anywhere outside India? But I cannot be doing only for India. So the name is given South Asia. Okay? So we do teacher trainings, we do student trainings, these kind of exposures. I hope there will be something you have learned today. I hope so. Okay? So these are also golden moments in my life because I have been there in moments which were very proud for our country, you see, and we had visits from various people also at CERN, and these are very encouraging moments in the life of a student and that of a scientist. All right, so this maybe can interest the girls also. कि ज़िंदगी सिर्फ हंसने से नहीं होती है, मुश्किलें भी बहुत आती हैं. See, this is me about कितने साल हो गए इसको, भाई 25 साल से तो ऊपर हो ही गए हैं. दैट्स माय सन बाय द वे, हु इज नाउ अ पीएचडी फ्रॉम ऑक्सफोर्ड एंड ही इज नाउ वर्किंग, नॉट वर्किंग बट ही इज नाउ वर्किंग इन पार्टिकल फिजिक्स. ओके, ये मेरी मम्मी है, ये मेरे साथ रहती है, तो दिन रात मुझे इनकी भी तीमारदारी करनी होती है. तो जिंदगी इज नॉट ओनली अबाउट वाओ लुक फैंटास्टिक एक्सपेरिमेंट में काम कर रहे हैं और वर्ल्ड रिनाउंड लैब में है, ऐसा सब नहीं है. There's a lot to take care. This is a moment when I started feeling very down sometimes. So then, you know, my son gave me a lot of encouragement. These are kind of moments of my personal life. ये क्या दिख रहा है यहाँ? Very strange, है ना? ऐसा हो रहा था कि office के जाने के लिए late हो रही थी. घर में माँ को देख रही थी, उधर बच्चे को देख रही थी, ऑफिस के लिए लेट हो रही थी, तो मैंने कैंची लेके अपने ही बाल काट के और पिन लगा के मैं चली गई. बिकॉज इतना कन्फ्यूजन हो रहा था दैट आई डिडंट हैव टाइम टू कॉम माई हेयर प्रॉपरली. सो सी, दीज आर द काइंड ऑफ चैलेंजेस. एंड ऑफ कोर्स आई हैव बीन वेरी इन्वॉल्वड इन एजुकेशन एंड आउटरीच एट एवरी फोरम वेयर एवर आई हैव एन अपॉर्चुनिटी. सो नाउ फर्स्ट मैसेज, आपको लगता है ना कि हो सकता है, डिफिकल्टीज आती है लेकिन हो सकता है, ठीक है ना? कर सकते हैं ना, कर सकते हैं ना, जोर से बोलो हाँ. यस, इफ
I can do it. Anyone can do it. Okay? झांसी तो और भी बहुत छोटी जगह है, बैंगलोर तो बहुत बड़ा शहर है और बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं सीखने की भी, लर्निंग की भी, एजुकेशन की भी, ट्रेनिंग की भी. सो डू नॉट मिस एनी अपॉर्चुनिटी. ओके, उसके अलावा पार्टिकल फिजिक्स में आपने देखा, आई विल नॉट टेक टू मच मोर टाइम, बट नाउ जस्ट टू से दैट इट्स नॉट ओनली अबाउट राइटिंग इक्वेशंस ऑन अ पीस ऑफ पेपर, इट्स अबाउट डूइंग ऑल दीज थिंग्स. यू नो, यू कैन बी working in the medical sector, you can be working in an industry, in meteorology, weather forecasting, you can be working in project management, you can be working in astrophysics, space sciences, and of course in particle physics and so on. Lekin kya aapko pata hai ki 70% of the students who work with us, they go to bank. अब वो लोग बैंक में और फाइनेंशियल सेक्टर में कैसे जाते हैं, क्या करते हैं? क्योंकि दे हैव लर्नड हाउ टू डील विद वेरी बिग डेटा. ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको सबको पता है, सुना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, राइट? डेटा एनालिटिक्स, रिस्क मैनेजमेंट और मशीन लर्निंग, आप सबको ये वाले फील्ड्स में बिल्कुल महारत हासिल करनी है. यू हैव टू लर्न पाइथन राइट फ्रॉम द टाइम यू आर स्टार्ट. आज है, ओके? सो दिस इज द, दीज आर द थिंग्स यू हैव टू लर्न एंड कंटिन्यू टू गो. ओके, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच. क्वेश्चंस, कमेंट्स, परेशानी? You want the bag?